आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। Why salt is sprinkled under the ice cube trays in refrigerator? ऐसा क्यों होता है कि अपन आइस क्यूब ट्रेज होती है जो फ्रिज में, उनके नीचे सॉल्ट जो नमक होता है वो स्प्रिंकल करते हैं। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज बिकॉज वहाँ पे क्या होता है कि जो जैसे अपन सॉल्ट मिक्स करते हैं तो सॉल्ट का रोल क्या होता है? सॉल्ट को जैसे मिक्स करते हैं, सॉल्ट का रोल होता है वहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन। क्या काम करता है सॉल्ट? फ्रीजिंग पॉइंट। इट decreases the freezing point of water, freezing point depreciation। ठीक है, डिप्रेशन बोल सकते हैं अपन। इससे क्या होगा, जिस भी वाटर में सॉल्ट मिक्स होगा वो 0 डिग्री से भी नीचे, 0 डिग्री से नीचे फ्रीज होगा। उसका फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो 0 डिग्री से नीचे। जनरली जो वाटर होता है उसका फ्रीजिंग पॉइंट होता है 0 डिग्री, बट सॉल्ट मिक्स करने से उसका फ्रीजिंग पॉइंट थोड़ा डिक्रीज हो जाता है, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रिशिएशन। सो डिप्रेशन की वजह से क्या होता है कि जो सॉल्ट, जो आइस होती है, आइस या बोल सकते हैं वाटर जो आइस ट्रे के अंदर होता है वो फ्रीज हो जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, उसको तो अपन को फ्रीज करने के लिए रखा होता है तो वो फ्रीज हो जाएगा। लेकिन लेकिन जो वाटर होता है आइस ट्रे के नीचे वो भी फ्रीज हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है कि आइस ट्रे स्टक हो जाती है, उसके नीचे आइस ट्रे चिपक जाती है फ्रीज से। तो जैसे अपन वहाँ पे जो वाटर, सॉरी, सॉल्ट स्प्रिंकल करेंगे उससे उसके नीचे वाले वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाएगा, वो 0 डिग्री से भी नीचे फ्रीज होगा तो वहाँ फ्रीज नहीं हो पाएगा, तो ये स्टक नहीं होगी आइस ट्रे वहाँ पे। दिस इज द रोल, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन, ये सॉल्ट का रोल। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, जेईई मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।